What have we decided for today? सर ग्रामर We thought of starting grammar from today. And before that, if you have any questions from the two textbooks, you can ask. Sir, I was absent when topic was distributed. So, sir, I didn't get a topic. Topic for? Sir, presentation. Quiz, not presentation. Yes, sir. Presentations are all over already. Sir, I also didn't get. Sir? Beta, when you were absent, what could I do? Swarnim? Sir, the topic which I get was already presented. So I later noticed that. Which one did you get? Sir, chapter 9, The Bond of Love. Quiz of Bond of Love is already done? Yes, sir. Yes, sir. Okay. So, Swarnim, you are the one I was looking for to help Nakul. Nakul, you got a partner. Yes, sir. Okay, sir. Okay, Swarnim. Yes, sir. So, you two will decide if you want to have one book each, then in that way you can do, or if you want to compile all questions together, then also you can do. Okay? So yes, sir. You can discuss together and decide, because you two are friends. So you can yourself decide. I don't want to decide anything for you. Now, as far as these two girls who didn't get a topic or who didn't get a lesson, because all the lessons have already been distributed. Theek hai beta. Ayush, you also didn't get. Ayush didn't get, Aditi didn't get, and Mahira. So, because all lessons have already been distributed, no sir, lesson is left. Sir, ek bachcha hai na, sir, agar Swarnim nahi le raha to sir. Kaun sa? Sorry, main check karta hu. Which one is left? Nakul, which one is left? I don't think there is any lesson left. Sir, 1 minute. Janvi, in your list, is any lesson left? No, sir. All are distributed already. Yes, sir. Okay. Sir, 9th chapter. If I were you. They have conducted a quiz day before yesterday only on this lesson. Janvi and her team. Yes, sir. Sir, you need. Sir, ye wala nahi le lo. Nahi, because it is just recently done, na beta. Sir, The Bond of Love. Bond of Love. Didn't we give it to anyone? Sir, maine Pujit ne aur Swarnim ne kiya tha, sir. Haan. So that's why we are not giving this lesson to anyone, because it has a quiz on this lesson has already been done. Sir, still we can do. We can do one thing, Myra. You take Bond of Love. Yes, it is, sir. Done by these three boys. Already done. But try to find out some new questions. Okay, sir. Thank you. And Aditi, you take this another one. If I were you. Yes, sir. Thank you, sir. But you will get the chance at last. Okay, sir. When rest of the class is done, then only you will get the chance. Okay, sir. Okay, fine.
एनी क्वेश्चंस, एनी डाउट्स? नो क्वेश्चंस? चलो, सो नाउ वी कैन स्टार्ट ग्रामर. गुड. एज फार एज आई रिमेंबर, वी हैव डिस्कस्ड वर्ब फॉर्म्स एंड टेंसेस बिफोर हाफ ईयरली. Yes, sir. Okay, fine. Because it was discussed, so let us move on to another topic. Does someone have the syllabus, the new one? The new syllabus? If you don't have, you can say no. There's no need of keeping quiet. Let me check if I have. Sir, I have. You have. I also found. Let me check if it is of 11th, 12th or 9th, 10th. English core. That means it is 11th, 12th. I found it. So for 9th class, the topics that are there in addition to consolidating the grammatical items practiced earlier, the courses at the secondary level seek to reinforce the following explicitly. Sequence of tenses that we have done, reported speech in extended texts, modal auxiliaries, non-finites, conditional clauses, complex and compound sentences, phrasal verbs and prepositional phrases, cohesive devices, punctuation. ठीक है. So let's pick the second in the list, and that is reported speech. Okay. So let's start with reported speech. Now, when I'm talking about grammar, when we are discussing something, I want complete participation. I do not want silence on the screen. Okay? Okay? Yes, sir. Yes, sir. Like this. My first question. What do you mean by speech? What is speech? So speech means sharing information or our views in some particular topics like social topics and others. Okay. Anything else?
सर गिविंग आर ओपिनियन इन एन ओरल वे. वेरी नाइस. एनीथिंग एल्स सर? कैन आई एक्सप्रेसिंग सर एक्सप्रेसिंग थॉट्स एंड फीलिंग्स. ओके द एक्सप्रेशन ऑफ और द एबिलिटी टू एक्सप्रेस थॉट्स एंड फीलिंग बाय एडिक्वेटेड साउंड. बाय सर एडिक्वेट साउंड. आई स्टिल कुडंट गेट इट. व्हाट डिड यू से इन व्हाट साउंड? शुभम. अच्छा ही लेफ्ट द रूम. चलो इन सिंपल टर्म्स ऑल व्हाट यू सेड इज ओके. ऑल व्हाट यू सेड इज करेक्ट. बट यू आर टॉकिंग मोस्ट ऑफ द टाइम अबाउट दैट पब्लिक स्पीकिंग. यू आर टॉकिंग अबाउट अ फॉर्मल स्पीच डिलीवर्ड From a stage in front of audience. Articulate was the word he was trying to tell. ठीक है, आप लोग ये बता रहे हो. What is speech in simple terms? What am I doing? Speaking. Speaking. I'm speaking. Speaking. Talking to you. I'm speaking. ठीक है. Speak is a verb. Agreed? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Speak is a verb. Now, what is the noun form? Speech. Whatever you speak is your speech. Whatever you speak is your speech. Is this clear? It's not necessary that only you have to climb on a stage, you need a microphone, you need an audience, you need crowd, you need to shout with your right arm up, sometimes left arm up. That is only speech. Speech is everything that you speak is your speech. Is this clear to everyone? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Okay, now tell me, there is one more word, narration. What do you mean by narration? Or to narrate? So when we talk about the third person. When we tell something, to narrate means to tell something. What do we narrate? What do we tell? We tell stories. We tell instances. Something that has happened, something that has been said by someone. We come and tell this to somebody else. Telling is narrating. Speaking is speech. ये दो चीजें अभी हमने डिस्कस की है. ये समझ में आ रहा है बेटा आपको इतना? Yes, जो जो आपसे डिस्कस करते जाओ, आप उसको ध्यान से समझते जाओ, आपको सब अपने आप समझ में क्लियर हो जाएगा. नरेशन आपको बहुत ज्यादा रूल्स में जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी. रूल्स यू नो, यू हैव रूल्स इन ऑल योर बुक्स. व्हाट इज इम्पोर्टेंट इज यू अंडरस्टैंड दैट प्रैक्टिकली. सो दिस मच इज क्लियर एज यू सेड. आपने जो भी कुछ बोला वो स्पीच है. आपने जो भी कुछ किसी को बताया सुनाया वो आपका नरेशन है. ठीक है. अब होता क्या है कि आप
कोई चीज कहीं से सुनते हो, उसके बाद वो चीज जाके किसी और को बताते हो, है ना? आपने कहीं कुछ सुना, किसी को कुछ कहते हुए जब आप सुनते हो, उसके बाद वो चीज जाके आप किसी और को जब बताते हो, तो जब आप वर्बली वो चीज कन्वे कर रहे हो, बता रहे हो, ओरली आप बता रहे हो, तब आपको उसके अंदर अपने आप कुछ चेंजेस करने पड़ते हैं, करने पड़ते हैं? या एज इट इज आप वही वर्ड रिपीट कर सकते हो? सर चेंजेस करने पड़ते हैं, चेंजेस करने पड़ते हैं। आप वही वर्ड्स एग्जैक्टली रिपीट नहीं कर सकते वर्बल कन्वर्सेशन में, रिटर्न में आप कर सकते हो। रिटर्न में चॉइस आपकी है कि आप वही वर्ड कोट करना चाहते हो या अपने अकॉर्डिंग चेंज करके। अगर आपको वही वर्ड्स कोट करना है, एग्जैक्टली वही वर्ड्स, तो आप क्या करते हो रिटर्न में? जब रिटर्न कम्युनिकेशन चल रहा है, तब आप किसी और के वर्ड्स को एग्जैक्टली एज इट इज जब आप लिखते हो, तब आप क्या करते हो? सर डबल इनवर्टेड कॉमास, इनवर्टेड कॉमास में लिखते हो उसको, है ना? उसके दोनों साइड में यू ओपन इनवर्टेड कॉमास, यू राइट द स्टेटमेंट एंड देन यू क्लोज इनवर्टेड कॉमास। उससे क्या पता चलता है? इट इज अ स्टेटमेंट मेड बाय somebody एल्स, इट इज somebody else's quotation। ये वर्ड्स आपके नहीं है, ये किससे पता चलता है? इसलिए हम उनको कोटेशन मार्क्स भी बोलते हैं। इन्वर्टेड कॉमास आर कोटेशन मार्क्स, क्योंकि आप कोट कर रहे हो जो किसी और का स्टेटमेंट है। अब जब आप कोट कर रहे हो तो यू डोंट चेंज एनीथिंग, आप कुछ भी चेंज नहीं करते, आप उसको एज इट इज बता देते हो, ठीक है? तो बेसिक चीज आपको यह ध्यान रखना है कि जब हम किसी स्पीकर की किसी बात को किसी और के पास ले जाके कन्वे कर रहे हैं, हम कन्वे कर रहे हैं, ठीक है, हम वो स्टेटमेंट को जाके रिपोर्ट कर रहे हैं, लेकिन अगर हम उसको एज इट इज कोट कर रहे हैं वर्ड टू वर्ड, वी आर नॉट मेकिंग एनी चेंज इन दैट, तब हमें क्या करना होता है? उसके दोनों तरफ इन्वर्टेड कॉमास लगाने पड़ते हैं। दिस इज व्हाट वी कॉल डायरेक्ट स्पीच और डायरेक्ट नरेशन, ठीक है? और अगर हम रिटर्न में या स्पोकन में तो हमेशा इनडायरेक्ट ही होती है, रिटर्न में आपके पास ऑप्शन है, तो अगर आप उन स्टेटमेंट्स को या उन वर्ड्स को थोड़ा चेंज करते हो, स्टेटमेंट को चेंज करते हो, पर्टिकुलरली आप अपने अकॉर्डिंग उसको बताते हो, तब आपने क्या किया? आपने वही स्टेटमेंट को इनडायरेक्टली नरेट किया, ना कि डायरेक्टली। इज द कंसेप्ट ऑफ डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट नरेशन क्लियर? यस सर, एक आध एग्जाम्पल ले लेते हैं। नकुल, एक और एन है इस क्लास में, निलय, नकुल एंड निलय, ठीक है? निलय, अभी एक कहानी सुनो, बहुत ध्यान से कहानी सुनो आप सारे। निलय अपने दोस्त नकुल से बात कर रहा है एंड ही टेल्स हिम, इसके वर्ड्स को सुनना, इसने बोला मैं कल शाम को तेरे घर पे खाना खाने के लिए आऊंगा। किसने बोला? निलय ने। किससे बोला? निलय नकुल से। क्या बोला?
मैं क्योंकि ये फ्रेंड्स हैं, अच्छे फ्रेंड्स हैं, फास्ट फ्रेंड्स हैं। निलय ने नकुल से बोला कि कल शाम को मैं तेरे घर पे खाना खाने आऊंगा, डिनर लूंगा मैं तेरे यहाँ। नकुल ने बोला मोस्ट वेलकम, जरूर आना। अब नकुल खाना कैसे खिलाएगा? खाना खिलाने के लिए खाना होना चाहिए, खाना होना चाहिए मतलब खाने का अरेंजमेंट करना होगा, ठीक है। निलय ने यह बात अभी बोली थी आज नकुल से कि कल शाम को वो उसके घर पे जाएगा। अभी नकुल तो खुद कुछ करने वाला है नहीं। डू यू थिंक नकुल विल प्रिपेयर फूड? हु विल प्रिपेयर फूड? हिज मदर, नकुल्स मदर। तो नकुल का काम क्या है कि नकुल घर जाए एंड ही टेल्स हिज मदर कि भाई ऐसा ऐसा है, माय फ्रेंड इज कमिंग, है ना, तो उसके लिए भी हमें अरेंज करना है। हुआ क्या कि आज नकुल घर जाके बताना भूल गया। ओके, नकुल ने कब कब याद आया नकुल को? कल याद आया, टुडे इज 14th, नकुल को याद आया 15th को। नाउ नकुल टेल्स हिज मदर, मम्मा माय फ्रेंड निलय विल कम फॉर डिनर टुमारो इवनिंग, डिनर के लिए कल शाम को आएगा। यही तो निलय ने बोला था, है ना? निलय ने क्या बोला था कि मैं तुम्हारे घर पे कल शाम को खाना खाने के लिए आऊंगा। नकुल ने मम्मी को बता दिया कि निलय ने बोला है कि मैं कल शाम को तुम्हारे घर पे डिनर के लिए आऊंगा। नकुल्स मदर सेड ओके फाइन, शी डिड नॉट रिफ्यूज, शी हैज नो प्रॉब्लम, शी इज हैप्पी। यहां तक बात कंप्लीट हो गई। अब मुझे ये बताओ इसमें कंफ्यूजन क्या है, कहां पे कंफ्यूजन आया? सर डे, एक मिसकम्युनिकेशन हुआ। यस सर, यस सर। नकुल ने बोला, नकुल ने बोला कि निलय ने कहा है कि मैं तुम्हारे घर कल शाम को खाना खाने आऊंगा, आई विल कम फॉर अ डिनर टुमारो इवनिंग। मम्मी सेड ओके, तो मम्मी न्यू कि उसको टुमारो इवनिंग योर मदर हैज टू प्रिपेयर फूड फॉर निलय, व्हेन द नेक्स्ट इवनिंग, है ना। अब शाम को जो नॉर्मल इन्होंने डिनर प्रिपेयर किया था वो हो गया प्रिपेयर, जितना नॉर्मली बनता है, ठीक है। 10 चपातीज नकुल के लिए बन गई और बाकी दो दो तीन तीन सब लोगों के लिए बन गई, ठीक है। और जब शाम हुई निलय पहुंच गया उसके घर, निलय पहुंच गया, मैं आ गया हूं। नकुल को भी पता था कि निलय आएगा। Who did not know? His mother. His mother. And whose fault is it? Is it Nilay's fault or mother's fault? Nakul's fault. Nakul. It is only Nakul's fault that he did not communicate it properly. अब जो 15-20 चपातीज बनी हुई थी, 10 नकुल की और बाकी दो दो तीन तीन सारे फैमिली मेंबर्स की, अब नकुल निलय आ गया तो हम मना तो करेंगे नहीं, तो निलय को ठीक है भाई आओ खाओ। निलय की डाइट है 20 चपातीज की, उसने खा ली, अब बाकी किसी को नहीं मिला। इसमें निलय की कोई गलती है? नो सर, बिल्कुल गलती नहीं है, बिल्कुल कोई गलती नहीं है, है ना। तो ये जो कम्युनिकेशन था, कम्युनिकेट करने वाला था, वो कौन था? नकुल। नकुल, नकुल कम्युनिकेट कर रहा है। एक स्टेटमेंट निलय ने बोला था
वो स्टेटमेंट को ले जाके उसने किसको बताया, अपनी मदर को, ठीक है। तो फर्स्ट केस में उस स्टेटमेंट का स्पीकर कौन था? निलय। निलय। और लिसनर कौन था? नकुल। नकुल। वही स्टेटमेंट जब आगे कन्वे करना था तो सेकंड केस में उसका स्पीकर कौन है? नकुल। लिसनर कौन है? उसकी मम्मी। नकुल मदर। हिज मदर, ठीक है। ये जो फर्स्ट केस में जो लिसनर था, जो सेकंड केस में स्पीकर बन गया, ये है नरेटर, ये है रिपोर्टर, ये है रिपोर्टर या नरेटर। तो जब आप एक्सरसाइज करोगे तो हर सेंटेंस के अंदर, हर एक सेंटेंस के अंदर नरेटर कौन होगा? कौन होने वाला नरेटर? हम। आप होने वाले, आप होने वाले। चलो अभी मुझे नकुल बताएगा कि उसको घर जाके क्या बोलना चाहिए था कल। निलय आज घर में आएगा। उसको आज बोलना चाहिए था, क्यों सर? क्योंकि उसने कल बोला था कि मैं कल तेरे घर पे खाना खाने आऊंगा। जो उसका कल, जो उसका कल था वो आज तुम्हारे लिए आज हो चुका है ना? ठीक है, तो इसका मतलब ये हुआ कि टाइम को कोट करने में हमें बहुत केयरफुल होना पड़ेगा। सिमिलरली प्रोनाउंस को कोट करने में भी हमें बहुत केयरफुल होना पड़ेगा, ठीक है। प्रोनाउंस को कोट करते वक्त भी हमें बहुत केयरफुल होना पड़ेगा। प्रोनाउंस मतलब आई, मी, वी, यू, he, she, it, this, that, they, दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं। नकुल ने निलय से बोला, नकुल सेड टू निलय, क्या बोला? मैं आज पकड़ के तुझे पीटूंगा, ठीक है। अभी ठीक है, नकुल थोड़ा स्ट्रांग है, लंबा चौड़ा है, पहलवान है, उसने निलय को बोला, ठीक, कोई बात नहीं। निलय जाता है, और कोई पहलवान है तुम्हारी क्लास में भाई? आई डोंट नो। चलो मुकुंद मीणा, निलय जाता है मुकुंद मीणा के पास, और मुकुंद मीणा से वो ये कहता है कि नकुल अग्रवाल ने बोला है कि आज मैं तेरी पिटाई करूंगा। जब निलय ये स्टेटमेंट मुकुंद के सामने कन्वे कर रहा है तो मुकुंद के लिए ये मैं कौन है? निलय। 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 तो हो सकता है मुकुंद ने पकड़ के निलय की पिटाई कर दी, करके बता पिटाई तू मेरी, जबकि निलय नहीं करने वाला था, बोला नकुल ने था। तो यहां पे निलय को क्या करना चाहिए था? निलय को क्या करना चाहिए था? प्रोनाउंस चेंज। नकुल आज मुझे मारने वाला। निलय को मैं चेंज करना चाहिए था, क्योंकि जो मैं नकुल के लिए मैं है वो निलय के लिए मैं थोड़ी है। नकुल के लिए क्या, निलय के लिए क्या हो जाएगा? वो है ना, वो तुम्हारी पिटाई करने वाला है, ना कि मैं तुम्हारी पिटाई करने वाला। इसका मतलब थोड़ी देर पहले हमने देखा था कि हमें
टाइम का ध्यान रखना होगा और हमें प्रोनाउंस का ध्यान रखना होगा। और जब हम टाइम का ध्यान रखेंगे तो डेफिनेटली टेंसेस का ध्यान रखना होगा। ठीक है, इसका मतलब यह हुआ कि जब आप बिना कोई चेंज करे स्पीकर के वर्ड्स को एज इट इज रिपोर्ट करते हो तो वो होता है डायरेक्ट नरेशन। और अगर आप स्पीकर के वर्ड्स को एज इट इज कोट नहीं करते हो, आप उनको अपने अकॉर्डिंग मीनिंगफुली चेंज कर लेते हो जिससे कि वो प्रॉपर मीनिंग कम्युनिकेट हो पाए, तो वो होता है इनडायरेक्ट नरेशन। आउटलाइन समझ में आ गई? यस सर। हाँ अच्छा, इसकी जरूरत क्या है, क्यों करते हैं हम किसी और का स्टेटमेंट हम कोट क्यों करते हैं, क्यों ले जाके हम कन्वे करते हैं? क्या पढ़िए हम, किसी ने कुछ बोला हमने ले जाके बताया? हमें कई बार करना पड़ता है कम्युनिकेट, कई बार करना पड़ता है, बताना पड़ता है, घर जाके बताना पड़ता है कि हमारी टीचर ने ये कहा। या किसी फ्रेंड के पास किसी और फ्रेंड का कोई स्टेटमेंट आपको कन्वे करना है, या टीचर ने बोला है कि उस फ्रेंड को ये बता देना, तो आपको वो उनका स्टेटमेंट ले जाके वहां पे कन्वे तो करना ही है। कई बार हमें जरूरत पड़ती है, तो उस वक्त हमें यह देखना है कि हम डायरेक्ट नरेशन में बात कर रहे हैं या इनडायरेक्ट नरेशन में। और डायरेक्ट नरेशन जो है वो स्पोकन लैंग्वेज में कम यूज होता है। डायरेक्ट नरेशन और इनडायरेक्ट नरेशन दोनों रिटन फॉर्म में ज्यादा यूज हो सकते हैं, दोनों यूज हो सकते हैं, बट स्पोकन फॉर्म में वर्बल कम्युनिकेशन में इन मोस्ट ऑफ द केसेस इनडायरेक्ट नरेशन ही यूज होगा, बल्कि इन ऑल केसेस हम इनडायरेक्ट नरेशन ही यूज करते हैं। बट क्योंकि हम जब पढ़ रहे हैं तो हम एग्जामिनेशन पर्पज से पढ़ रहे हैं और हमें एग्जामिनेशन में तो लिखना ही होता है, तो वहां पे फिर दोनों चीजें आ जाती हैं। ठीक है, चलो मैं आपके सामने एक आध सेंटेंस बताता हूं और आप ट्राई करो कि अगर आप इसको इनडायरेक्ट नरेशन में कन्वर्ट करोगे तो इसमें क्या चेंजेस होने चाहिए। बस प्रैक्टिकली सोच के बताना, रूल्स पे मत जाना। आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट रूल्स नाउ, ठीक है, वो रूल्स के बारे में हम लास्ट में फटाफट बात कर लेंगे। मैं आपसे बात कर रहा हूं सिर्फ प्रैक्टिकली आप सोच के बताओ कि उसमें क्या चेंज होने चाहिए। पूजित श्रीवास्तव सेड टू कौन है इधर, भूपेंद्र ओझा। पूजित श्रीवास्तव सेड टू भूपेंद्र ओझा, ठीक है, अब स्टेटमेंट क्या है ये सुन लो। Nakul is my very good friend. Nakul is my very good friend. But he sometimes forgets to invite me for any gathering, for any friendly gathering. Have you got the sentence? Pujit said to Bhupendra, Nakul is my good friend, but sometimes he forgets to invite me for any friendly gathering. This is the statement. Now, Nilay, you are the reporter. Report this. Nila is not there.
स्वर्णिम यस सर वुड यू लाइक टू टोल्ड पुजित टोल्ड दैट नकुल इज हिज गुड फ्रेंड बट ही फॉरगेट टू इनवाइट हिम ठीक है What did he do? Pranav Srivastav? Yes, sir. How many things has he changed? उसने क्या क्या चीजें चेंज कर दी इस सेंटेंस में गुड हितेंद्र अभी इसका भी माइक काम नहीं करेगा यस सर क्या क्या चेंज किया इसने Swarnim? Yes, sir. You only tell me, what have you changed? Sir, I have changed said to told and at that. वो छोड़ दे अभी. Said to told and all this. अभी ये सब बातें हम बाद में करेंगे. Sentence में क्या change किया तूने? I said that Nakul said to Pujit that he is his good friend. But he forget to invite him. नहीं ना उसने सेंटेंस ये था पूजित ने बोला था कि नकुल इज माय गुड फ्रेंड बट व्हेन स्वर्णिम सेड दिस ही सेड नकुल इज जो पूजित ने बोला था माय गुड फ्रेंड स्वर्णिम को क्या बोलना पड़ेगा नकुल इज गुड फ्रेंड क्योंकि हाँ Pujit told this thing to I forgot to whom Bhupendra hai na Pujit was telling this to Bhupendra that Nakul is my good friend but when Swarnim is conveying this statement Swarnim cannot say Nakul is my good friend Nakul is Pujit's good friend so Nakul ko Swarnim ko kya bolna padega Nakul is his गुड फ्रेंड तो वो जो माय गुड फ्रेंड था इट बिकेम हिज गुड फ्रेंड है ना अच्छा दूसरा क्या था फिर आगे बट ही समटाइम्स फॉरगेट्स टू इनवाइट मी अब ये जो ही उसने यूज किया है किसके लिए यूज किया था नकुल पूजित ने ही यूज किया था नकुल के लिए अभी रिपोर्ट कर रहा है स्वर्णिम स्वर्णिम नकुल के लिए क्या यूज करेगा पूजित ने ही यूज किया था नकुल के लिए स्वर्णिम नकुल के लिए कौन सा प्रोनाउन यूज करेगा स्वर्णिम I will say that Nakul. I'm saying pronoun. Which pronoun will you use for Nakul? Sir, he. He only. This means ये वाला pronoun change नहीं हुआ. पूजित भी Nakul के लिए he use कर रहा है. स्वर्णिम भी Nakul के लिए क्या use करेगा? He. तो देर इज नो नीड ऑफ चेंजिंग दिस लेकिन आगे उसने बोला था ही समटाइम्स फॉरगेट्स टू इनवाइट मी
मी। अभी ये मी पूजित ने किसके लिए यूज किया है, किसके लिए यूज किया है? खुद के लिए। हाँ, उसने अपने खुद के लिए यूज किया है। तो स्वर्णिम अब पूजित के लिए कौन सा प्रोनाउन यूज करेगा इन प्लेस ऑफ मी? क्योंकि यहां पे तो किसको इनवाइट करने की बात हो रही, पूजित को। स्वर्णिम यहां पे कौन सा प्रोनाउन यूज? हिम। यस। अब आप देखो, हम सिर्फ प्रोनाउंस की बात कर रहे हैं, अभी बीच में हमने टेंसेस वगैरह अभी कुछ चेंज नहीं कर रहे हैं, है ना? नकुल इज माय गुड फ्रेंड बट ही समटाइम्स फॉरगेट्स टू इनवाइट मी। स्वर्णिम जब बोल रहा है तो बता रहा है कि नकुल इज हिज, जो उसने बोला था ना माय गुड फ्रेंड, स्वर्णिम बोल रहा है नकुल इज हिज गुड फ्रेंड बट he did not change, he पूजित ने भी नकुल के लिए ही यूज किया, स्वर्णिम भी ही यूज कर रहा है, but he sometimes forgets to invite, पूजित ने अपने लिए यूज किया था me, but स्वर्णिम क्या यूज करेगा? him। ये स्टेटमेंट क्लियर हुआ आपको? अभी पूरा गलत है, हमने टेंसेस चेंज नहीं कर रहे हैं, अभी पूरा गलत है, हम सिर्फ प्रोनाउन की बात कर रहे हैं। अभी प्रोनाउन का जो चेंज आया था इसके अंदर, वो सबको क्लियर हुआ? यस सर। हो गया? यस सर। चलो अच्छी बात है। डिड यू ऑल अंडरस्टैंड व्हाट आई जस्ट सेड? डिड यू ऑल अंडरस्टैंड व्हाट आई जस्ट सेड? ये मैंने बोला है, आप लोगों से बोला है। रामा निखरा है, इसी देर? यस सर। बेटा कन्वर्ट दिस स्टेटमेंट, नाउ यू आर द नरेटर, आई वॉज स्पीकर, आई सेड, डिड यू अंडरस्टैंड व्हाट आई जस्ट सेड? सर आस्क द स्टूडेंट्स इफ दे हैड understood। चलो ठीक है, I am not paying attention to tenses। हाँ, if they sir ask the students if they have understood the tenses, understood what he just said। देखो मैंने जो सेंटेंस बोला था वो था did you understand what I just said? दो प्रोनाउंस थे इसमें, एक था यू एक था आई। एज अ स्पीकर मैंने ये यू किसके लिए यूज किया था? स्टूडेंट आप लोगों के लिए। एज अ नरेटर रमा जब बात कर रही है तो वो यू, अगर रमा आपसे ही बात कर रही है तो वो यू यूज कर लेगी आपके लिए, लेकिन अगर वो आपसे बात नहीं कर रही है, वो किसी और को बता रही है कि मैंने स्टूडेंट से ऐसा बोला था, तो जो प्रोनाउन मैंने स्टूडेंट्स के लिए यूज किया था, क्या वो भी वही प्रोनाउन स्टूडेंट्स के लिए यूज कर सकती है अगर वो ये बात किसी और को बता रही है तो? कर सकती है क्या? उसको क्या यूज करना पड़ेगा स्टूडेंट्स के लिए? क्या करना पड़ेगा स्टूडेंट्स के लिए उसको? दे, है ना? और जब इसी सेंटेंस में मैंने अपने लिए यूज किया था What I just said, what I just said, ये I मैंने किसके लिए यूज किया है? अपने लिए। जब रामा यही स्टेटमेंट किसी और को बता रही है तब क्या वो I यूज कर सकती है? Can she use I? No, sir. She can't. तो फिर उसको क्या यूज करना पड़ेगा, क्योंकि वो आप ये, वो क्या बता रही है? टीचर ने जो कहा, तो टीचर के लिए वो कौन सा प्रोनाउन यूज करेगी? He. तो इस सेंटेंस में दो प्रोनाउन्स थे, यू
and I, which I used as a speaker. But as a narrator, Rama cannot use those pronouns. क्योंकि रेफरेंस तो मेरा ही देना है, रेफरेंस तो स्टूडेंट्स का ही देना है, तो स्टूडेंट्स के रेफरेंस के लिए जो प्रोनाउन वो यूज करेगी वो कोई दूसरा ही होगा, तो वो प्रोनाउन उसे चेंज करना पड़ेगा। इतनी बात आप लोगों को समझ में आई बेटा यहां तक? थोड़ा सा, इट इज जस्ट एन ओपनिंग, इट विल टेक एंटायर पीरियड, वन मोर पीरियड, और मैं आपको बहुत स्लोली ऐसे ही धीरे धीरे ही पूरा एक्सप्लेन करूंगा। यहां तक आपको समझ में आया कि प्रोनाउंस कैसे चेंज होंगे? Yes, sir. Fine. Now it is 3:47. We can leave. We'll continue it in the next class. Okay? Sai Ram, you can leave the class now. Sai Ram. Sai Ram, sir. Sai Ram, sir. Thank you, sir. Sai Ram. Sai Ram, sir. Sai Ram.